अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चिकन कटलेट्स की रेसिपी। बहुत सिंपल और यूनिक सा है ये। इसके लिए आपको चाहिए होंगे लहसुन का पाउडर हाफ़ टी स्पून, और अदरक जो है 1/4 टी स्पून, काली मिर्च हाफ़ टी स्पून, नमक और लाल मिर्च हाफ़ टी स्पून। ये है टमाटर 2 अदद पिसे हुए, और ये है ब्रेड क्रम्स। ये ज़र्दी और सफ़ेदी को अलग करने के लिए मैंने एक बाउल अलग से रखा था। और ये है 1/4 कप दूध और 250 ग्राम चिकन का कीमा और एक स्लाइस। ठीक है, अच्छा जी, ये मैंने एक स्लाइस लिया। और अब हम सबसे पहले एक पैन में हम ऑयल डालेंगे और उसमें चिकन ऐड कर देंगे। ठीक है, उसको चिकन को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ऑयल ऐड कर दिया मैंने, अब इसमें मैं चिकन ऐड करूँगी। ठीक है, ये चिकन चला गया। चिकन को फ्राई कर लें। अब इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे नमक, मिर्च, काली मिर्च आधी डालनी है, आधी डाल लें। ये मैंने हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च और 1/4 टी स्पून लहसुन और 1/4 टी स्पून अदरक लिया था, और 2 टमाटर मैंने ऐड कर दिए इसमें। ठीक है, ये भून लें आप अच्छे से। इसका जो है सारा पानी है चिकन का वो खुश्क हो जाए और चिकन जो है वो गल जाए। ये चिकन जो है ये हो गया। इसको मैं एक साइड पर ठंडा होने के लिए रख दूँगी। और अब हम 1/4 कप दूध लेंगे और उसमें हम अंडे की सिर्फ जर्दी डालेंगे और एक स्लाइस ऐड करेंगे। ठीक है, ये स्लाइस ऐड किया दूध में, और इसको हम 10 मिनट के लिए तकरीबन रख देंगे मिक्स करके। अब ये जर्दी ले लेंगे हम और ऐड कर देंगे और इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। हम इस जर्दी को ऐड करने के बाद सफ़ेदी को ज़ाया नहीं करेंगे, बल्कि हम इसको भी यूटिलाइज़ करेंगे। ठीक है, तो ये जो है मिक्स कर लें और इसको 10 मिनट के लिए आप रख दें। इतने में आपका जो चिकन का बैटर है वो भी ठंडा हो गया होगा। उसको आप चॉपर में चॉप करना चाहें तो चॉप कर लें, या फिर है आप सिल पे पीसना चाहें तो सिल पे पीस लें। मैंने जो है सिल पे पीसा था, तो वही मैं आपको प्रोसीजर अब दिखाऊंगी। ठीक है, ये ऊपर से मैं नमक थोड़ी सी काली मिर्च स्प्रिंकल की है। और आए अब हम चलते हैं इसको पीसने के लिए। ठीक है, ये मैंने पीस लिया है और इस सिल के साइड वाला मैंने पीसने वाला है। तो इसको पूरे को पीस लिया मैंने। अब इसको मैं जो है बाउल में निकाल लूँगी। अब इसमें हम ऐड करेंगे वो अंडे और स्लाइस और दूध वाला बैटर। इसको ऐड कर देंगे हम, और फिर इसको अच्छे से मिक्स करके इसको सारे को एक फ्लैट सा कर लेंगे। बिल्कुल, आप इसको किसी बड़ी खुली ट्रे में भी लगा सकते हैं। मेरे पास अभी यही अवेलेबल थी, तो मैंने इसको इसी में बिल्कुल फ्लैट सा कर दिया था। पीछे से नीचे बिछा, जैसे होता है ना, नीचे करके फ्लैट कर दिया। अब हम इसको फ्लैट करके थोड़ी देर के लिए फ्रीज़र में रख देंगे, तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए। ठीक है, ताकि ये सॉलिड सी शेप में आ जाए। फिर हम इसमें मोल्ड्स लगा के, ये देखिए मैंने स्टार के मोल्ड्स लगा कर तो इसके स्टार्स बना लिए थे।
जिसको मैंने एग वाइट में किया पहले और फिर ब्रेड क्रम्स लगाए और उसको डीप फ्राई कर लिया। ठीक है, ये बहुत अच्छे और मज़ेदार बने थे। आप लोग भी ट्राई करें और फिर आप मुझे बताइएगा कि आपके कैसे बने। एंड रिज़ल्ट्स ज़रूर शेयर किया करें और बताया करेंगे कैसे बने। ठीक है, अच्छा जी, ये हार्ट शेप के थे। ये मैं इसको जो है एग वाइट में डालूँगी पहले और फिर ब्रेड क्रम्स में ऐड करके फिर इसको फ्राई कर लूँगी। और जितने बनाने हो बना लें, बाकी एग वाइट और ब्रेड क्रम्स लगा कर तो आप इसको फ्रीज़ कर दें। ठीक है, ये मैंने कुछ बनाए हैं। ठीक है, ये कुछ बन रहे हैं, तो बाकी जो थे वो थोड़े से ज़्यादा थे उस वक्त के लिहाज से, तो फिर मैंने ये वाले बना के फ्रीज़ कर दिए थे बाकी के। ये टोटल बने थे, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे बने। आप लोग भी बनाएं और ट्राई करें, मुझे बताइएगा। ये चाय के साथ मैंने ट्राई किए थे, तो आप भी बनाइएगा। लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।